बिस्मिल हम इस चैनल पर मटन पाए की दूसरी तरकीब शेयर कर रहे हैं एक देसी और रवायती तरकीब है इसको फॉलो करें तो खाने वाले तारीफ किए नहीं रह सकेंगे हमारे पास यहाँ दस अद मटन पाए हैं। इनको छुरी की मदद से रगड़ के जले काले हिस्से को अच्छी तरह साफ कर लेना है जितनी अच्छी तरह सफाई करेंगे उतना ही अच्छा हासिल होगा पाए धो कर प्रेशर कुकर में डाल दिए हैं अब इसमें पानी इतना डालना है कि डूबे नहीं इस स्टेज पर ज्यादा पानी नहीं डालना आगे बताएंगे क्यों दो लहसन की गठिया चौवे दरमियान में से छीर लिए हैं छह रुपए साइज के बारीक स्लाइस करके प्रेशर कुकर में डाल दिए हैं। मसाला जात में सुरख मिर्च एक टी स्पून हल्दी एक टी स्पून सूखा धनिया एक टी स्पून और नमक भी एक टी स्पून इस्तेमाल करेंगे आप अपने और जरूरत के मुताबिक इनकी मकदार घटा या बढ़ा सकते हैं। अब इनको अच्छे से मिक्स करने के बाद 15 से 20 मिनट के लिए प्रेशर पर लगा देंगे हाँ जितनी होनी चाहिए पेट हिलने लग जाए तो बीस मिनट के लिए प्रेशर पर लगा रहने देना है कुकर की वेट हिलना शुरू हो गई है अब बीस मिनट गुजर गए हैं इसके ऊपर से वेट हटा देते हैं कुछ देर बाद प्रेशर कुकर खोल कर पकाएंगे कि पानी पक पक कर खत्म हो जाए अभी पाइप मुकम्मल नहीं पानी तकरीबन खुश्क होने वाला है तो डेढ़ कप ऑयल शामिल कर देते हैं तीन अदर टमाटर और तीन ही हरी मिर्च ब्लेंड करके इसमें शामिल कर देते हैं ये टमाटर और हरी मिर्च की पेस्ट शामिल कर दी है इसके बाद इतनी बुनाई करनी है कि बुनाई मसाले से अलग अब हम बताते हैं क्यों कि क्यों शुरू में हमने बहुत ज्यादा पानी डालकर पाए गला नहीं उनके पायों की लेस की वजह से भूनते हुए सारा मसाला प्रेशर कुकर के पेंदे से लग जाना था अब देखिए मसाला पायों के साथ चिपक गया है इससे बुनाई का अमल बेहतरीन होगा देखें कितनी खूबसूरती से बुनाई हो गई है चिकनाई मसाले से हो चुकी है और हर एक पाया बात है हुए बिल्कुल भी हंडिया से दूर नहीं जाना मुसलसल तो निगरानी करनी है मसाला पेंदे से लगने नाने मुसलसल तो चमक से हिलाते रहे अब हमने इसमें आठ गिलास पानी शामिल कर दिया है और शुरू शुरू में तेज आंच पर प्रेशर पर लगा देना है जब वे टिलना शुरू हो जाए तो मजीद तीन घंटे के लिए पकाना है आंच इतनी रखनी है कि वेट हिलता रहे इतना पकने के बाद बोटियां तो गलेंगी जिससे हंडिया का जायका बहुत ही मजेदार होगा और इससे मटन पाई की मखसूस खूबसूरत बन जाएगी यहाँ प्रेशर कुकर में मटन पाए पकते हुए दो घंटे गुजर गए हैं कितने खूबसूरत पके हैं दिल से बताइएगा क्या हजार से इतने मज़े के और ताज़ा मटन पाए आसानी से दस्तीब होते हैं पाए मुकम्मल तौर पर गल चुके हैं अब इसमें एक टी स्पून गर्म मसाला हरी मिर्च और हरे धनिया से गार्निश करके सर्व कर देंगे अल्लाह करीम हमारे खानों में बरकत और जायका अगर हमारी वीडियो अच्छी लगे लाइक करें शेयर करें अच्छा सा कमेंट करें और नए आने वाले इस चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर क्लिक करें ताकि हर नई वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक आसानी पहुंच सके शुक्रिया